जिस किसी को सर्दी ज़ुकाम खांसी की समस्या हो, बच्चे हों या बूढ़े हों, किसी की बहुत ज़्यादा जकड़न हो और ज़ुकाम खांसी हो, ठीक नहीं हो रहा हो, तो आइए दोस्तों आपको बताते हैं एक घरेलू नुस्खे के बारे में। थोड़ी सी 8 से 10 काली मिर्ची लीजिए, 4 से 5 पत्ती तुलसी की लीजिए और थोड़ा सा गुड़ लीजिए, गुड़ और एक डेली अदरक की लीजिए, अदरक की गांठ लीजिए, उसको कुचल के अच्छे तरीके से काढ़ा बना लीजिए, पका लीजिए और पकाने के बाद उसको छान लीजिए। गुनगुना काढ़े को सेवन करने से ऐसा आप सुबह शाम 2 टाइम ही सेवन करेंगे तो आपको इसका सेवन करने से आपको एक ही हफ्ते में आपका किसी भी प्रकार की जकड़न हो, खांसी हो, ज़ुकाम हो, किसी भी प्रकार की परेशानी हो, शरीर में दर्द भी हो रहा हो, हल्की सी हरारत या बुखार भी हो, तो ये इस रेमेडी से, इस घरेलू नुस्खे से बिल्कुल से ठीक हो जाएगा और आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें।